हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि पानी के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला मटेरियल कौन सा है? आप सोच रहे होंगे कि वो स्टील है या फिर प्लास्टिक या फिर ब्रिक हो सकता है, बट आप गलत हैं। वो कंक्रीट है। जी हाँ, कंक्रीट। आपको जान के हैरानी होगी, दुनिया में हर साल 30 बिलियन टन कंक्रीट प्रोड्यूस की जाती है। जी हाँ, 30 बिलियन टन, जिससे हर साल हम चीन की दीवार बना सकते हैं अपने चारों तरफ। ये हमारे घरों, ब्रिज और डैम से भी यूज़ होती है और रोड्स में भी यूज़ होती है। ऐसे ही इंजीनियरिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।